हो जाती है। नेक्स्ट पॉइंट आता है बैकग्राउंड साउंड डिजाइन। हर कॉमेडी मूवीज में वो क्लीशे साउंड इफेक्ट देने की जरूरत नहीं होती। एग्जांपल के लिए आप ये सीन देख लो, ये सीन ओवर द टॉप होने के बावजूद इसका बैकग्राउंड साउंड देख लो, यहाँ पर मेकर्स ने कोई साउंड ही नहीं दिया। खाली इस सीन की इंटेंसिटी को दिखाने के लिए हमें एकदम ओरिजिनल उस जगह की आवाजें सुनाई देती है। हमें नॉर्मल की आवाज सुनाई दे रही है और रोड्स की आवाज सुनाई दे रही है। मतलब मेकर्स हमें उस जगह ट्रैवल कर ले जाते हैं इन टेक्निकल ब्रिलियंस की मदद से। क्योंकि बेसिकली ये सीन थोड़ा डार्क है, पर ऐसे ही कुछ सीन्स हमें आजकल की कॉमेडी मूवीज में ढेर सारे साउंड इफेक्ट्स के साथ दिखाए जाते हैं और हमें फील हो जाता है कि दे आर ट्राइंग टू हार्ड टू मेक अस लाफ। पर कॉमेडी शुड बी एफर्टलेस, और यही चीज आजकल की कॉमेडी मूवीज में मिसिंग है। फॉर एग्जांपल अक्षय कुमार हेरा फेरी